फिर इससे संध्या को है चिरपरिचित और मंच और देवेंद्र जी जोशी के सहयोग से मैं जगदीश बेनाम आपके सामने एक एकल काव्य पाठ उन्हें प्रस्तुत कर रहा हूं। आजकल एक नाम बहुत ही प्रचलित है जिसको बोलते हैं वायरल वागड़। एक साधारण सी बात है लेकिन ये बहुत प्रचलित हो चुका, तो आज हम यहीं से इस काव्य संध्या का आरंभ करते हैं। मैं हूं चिरपरिचित वागड़, मैं हूं चिरपरिचित वागड़, आ मुझे वायरल कर। मैं हूं चिरपरिचित वागड़, आ मुझे वायरल कर। पड़ा हुआ उदास कोने में शीर्ष हिमालय धर। मैं हूं चिरपरिचित वागड़, आ मुझे वायरल कर। पड़ा हुआ उदास कोने में शीर्ष हिमालय धर। मौसम लगे सुहाना निकले चीटियों के पर, मौसम लगे सुहाना निकले चीटियों के पर। बेनाम मिले एक दूजे से तू भी वागड़ मैं भी वागड़। मौसम लगे सुहाना निकले चीटियों के पर, बेनाम मिले एक दूजे से तू भी वागड़ मैं भी वागड़। बेनाम हुआ वागड़ लिखे वागड़ी रचना, बेनाम हुआ वागड़ लिखे वागड़ी रचना। कविता रचना कल्पना वागड़ों से बचना। बेनाम हुआ वागड़ लिखे वागड़ी रचना, कविता रचना कल्पना वागड़ों से बचना, वागड़ों से बचना। अभी टोंक में इसी काल में बहुत ही विकराल वर्षा हुई और उसने कई रिकॉर्ड तोड़े, तो एक रचना उस वर्षा काल की याद दिलाती हुई फिर आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। वर्षा। लय से हुई प्रलय की वर्षा, देख देख मन हर्षा। वर्षा से बाण्या करे ईर्षा, घी बरसो बोला बोलिया करसा। लय से हुई प्रलय की वर्षा, देख देख जन मन हर्षा। वर्षा से बाण्या करे ईर्षा, घी बरसो बोलिया करसा। मेघ से मेघ तन घरसा, घड़ घड़ कर खूब गरजा। अब थोड़ी ले ले थर्चा, कवि हाथ ले बैठो पर्चा। मेघ से मेघ तन घरसा, घड़ घड़ कर खूब गरजा। अब थोड़ी ले ले थर्चा, कवि हाथ ले बैठो पर्चा। कवि हाथ ले बैठो पर्चा। डेंगू वायरल बोली नरसा, डेंगू वायरल बोली नरसा। डॉक्टर संग करे चर्चा, कविता ने छोड़ी मूर्छा। बेनाम काव्य धारा को तरसा, डेंगू वायरल बोली नरसा। डॉक्टर संग करे चर्चा, कविता ने छोड़ी मूर्छा। बेनाम काव्य धारा को तरसा, बेनाम काव्य धारा को तरसा। नदी नाले उफन रहे, नदी नाले उफन रहे। ताल तलैया छलक रहे, ताल तलैया छलक रहे। बेनाम वेग नहीं धीमा, सागर लांग रहा सीमा। नदी नाले उफन रहे, ताल तलैया छलक रहे। बेनाम वेग नहीं धीमा, सागर लांग रहा सीमा।
रपट पे रपट पड़या रपटा, रपट पे रपट पड़या रपटा, दादी रांधे घाट लपटा, आज खायो खाटो थूली, बेनाम घोगरी क्यों भूली। रपट पे रपट पड़या रपटा, दादी रांधे घाट लपटा, आज खायो खाटो थूली, बेनाम घोगरी क्यों भूली। लैसे हुई प्रलय की वर्षा, लैसे हुई प्रलय की वर्षा। ये वर्षा काल का मौसम था जिसने जनमन को इतना आहत किया कि शायद मुझे भी याद नहीं आता कि मेरे जीवन में इतनी तेज वर्षा टोंक में हुई हो। वर्षा तो कई जगह इससे भी ज्यादा होती है और बहुत इससे भी विकराल वातावरण बन जाता है कई धाराओं का, लेकिन टोंक में ये सब कुछ पहली बार था। इसके बाद एक रचना जो मैंने शांति शीर्षक को लेकर लिखी, जीवन में हर कोई शांति चाहता है और शांति के लिए एक लगन से प्रयासरत रहता है। किन शब्दों में मैंने शांति को रचा आप देखिए। शांति की तलाश में चिरकाल से भटके हैं, शांति की तलाश में चिरकाल से भटके हैं, बेनाम अशांति की टहनी पर लटके हैं। शांति की तलाश में चिरकाल से भटके हैं, बेनाम अशांति की टहनी पर लटके हैं, चलती जब तेज हवाएं बहुत डराती हैं। चलती जब तेज हवाएं बहुत डराती हैं, तूफान आंधी उठकर क्यों हमें सताती हैं। चलती जब तेज हवाएं बहुत डराती हैं, तूफान आंधी उठकर क्यों हमें सताती हैं। रहते तो सब है मगर घर सूना सूना लगता है, रहते तो सब है मगर घर सूना सूना लगता है, बेनाम ख्याल नए हैं विचार जूना लगता है। रहते तो सब है मगर घर सूना सूना लगता है, बेनाम ख्याल नए हैं विचार जूना लगता है। दीवारें कितनी भी साफ हो मन साफ होना चाहिए, दीवारें कितनी भी साफ हो मन साफ होना चाहिए, दो पल मिले प्रेम के बेनाम घर ऐसा होना चाहिए, दो पल मिले प्रेम के घर ऐसा होना चाहिए। दीवारें कितनी भी साफ हो मन साफ होना चाहिए, दो पल मिले प्रेम के बेनाम घर ऐसा होना चाहिए। इसके बाद हमारे महाभारत काल में द्रौपदी बहुत चर्चित रही, और मैं तो ये कहता हूं कि द्रौपदी न होती तो शायद महाभारत ही नहीं होता। उस पर एक रचना आपके सामने। द्रौपदी वचनों के कारण दुखी थी तब भी रोई, द्रौपदी वचनों के कारण दुखी थी तब भी रोई, द्रौपदी वचनों के कारण सुखी थी तब भी रोई। द्रौपदी वचनों के कारण दुखी थी तब भी रोई, द्रौपदी वचनों के कारण सुखी थी तब भी रोई। अभिलाषा अपनी अपनी स्वार्थ से अपने अपने, अभिलाषा अपनी अपनी स्वार्थ से अपने अपने, कौन वहां झुकता
थे महारथी अपने अपने, कौन वहां झुकता थे महारथी अपने अपने, अभिलाषा अपनी अपनी, स्वार्थ थे अपने अपने, कौन वहां झुकता थे महारथी अपने अपने। जर जमीन जोरू ने परिहास कई रचे हैं, जर जमीन जोरू ने परिहास कई रचे हैं, बेनाम समूल नष्ट किया इतिहास कई रचे हैं। जर जमीन जोरू ने परिहास कई रचे हैं, बेनाम समूल नष्ट किया इतिहास कई रचे हैं, बेनाम समूल नष्ट किया इतिहास कई रचे हैं। सीता ने रावण मिटा दिए, सीता ने रावण मिटा दिए, स्वर्ण लंका ध्वस्त हुई, सीता ने रावण मिटा दिए, स्वर्ण लंका ध्वस्त हुई, अभिलाषा द्रौपदी के आगे कौरव पांडव की पस्त हुई। सीता ने रावण मिटा दिए, स्वर्ण लंका ध्वस्त हुई, अभिलाषा द्रौपदी के आगे कौरव पांडव की पस्त हुई। हर पुरुष के उत्थान पतन के पीछे एक नारी है, हर पुरुष के उत्थान पतन के पीछे एक नारी है, बेनाम कहीं कुशल सारथी कहीं दुराचारी है, बेनाम कहीं कुशल सारथी कहीं दुराचारी है। लुट गई धन दौलत सी पुरुष कुशल जुआरी है, लुट गई धन दौलत सी पुरुष कुशल जुआरी है, बेनाम सीता हरी मृगने या रावण व्यभिचारी है। लुट गई धन दौलत सी पुरुष कुशल जुआरी है, बेनाम सीता हरी मृगने या रावण व्यभिचारी है। द्रौपदी को दोष दूं कैसे, द्रौपदी को दोष दूं कैसे, विद्वान गुणी थे कैसे कैसे, द्रौपदी को दोष दूं कैसे, विद्वान गुणी थे कैसे कैसे, बेनाम चीर हरा अपनों ने, बेनाम चीर हरा अपनों ने, थे नहीं अपने जैसे, बेनाम चीर हरा अपनों ने, थे नहीं अपने जैसे। द्रौपदी को दोष दूं कैसे, विद्वान गुणी थे कैसे कैसे, बेनाम चीर हरा अपनों ने, थे नहीं अपने जैसे, थे नहीं अपने जैसे। ये द्रौपदी के बारे में रचना आपको प्रस्तुत की, और छोटी छोटी रचनाएं हैं, और ये अभी जैसे सावन का महीना चला और इसमें विशेष जो जीव सामने हमारे आता है उसको हमारी राजस्थानी भाषा में सावन की डोकरी बोलते हैं। बिल्कुल लाल सुर्ख मखमली आवरण लिए हुए जब हमें दिखती है तो बहुत ही प्यारी और अच्छी लगती है। लाल पहली लुगड़ी माँ ने मिलन रो सोकरी, लाल पहरी लुगड़ी माँ ने मिलन रो सोकरी, काया मारी मखमली विरह में होगी डोकरी। लाल पहरी लुगड़ी मिलन माँ ने मिलन रो सोकरी, काया मारी मखमली विरह में होगी डोकरी। आंधी हट तूफान हट मत गेलो मारो रोकरी, आंधी हट तूफान हट मत गेलो मारो रोकरी, और कड़कना बीजुरी आज मने मत टोकरी, और कड़कना बीजुरी आज मने मत टोकरी। आंधी हट तूफान हट मत गेलो मारो रोकरी, और कड़कना बीजुरी आज मने मत टोकरी। बोले सावन की डोकरी हट पेलाडी छोकरी, बोले सावन की डोकरी हट पे लाडी छोकरी, बेनाम आवेला आज करनी वा की नौकरी, बेनाम आवेला आज
करनी वहां की नौकरी। सावन में याद सावन की माने दिला जारी, सावन में याद सावन की माने दिला जारी, बेनाम फिर एक बार मिलवा तो आ जारी, बेनाम फिर एक बार मिलवा तो आ जारी। ये वो वृतांत है जब हम बच्चे थे और सावन की डोगरी को देखकर बड़े खुश होकर के उसका अभिवादन करते थे, और उसी अभिवादन में ऐसा लगता था कि जैसे सावन की डोगरी न हो और वो हमारे ही परिवार का कोई हिस्सा हो। परिवार के हिस्सों में देखा जाए तो कई बार एक जीव और भी है जिसको हम बिल्ली बोलते हैं, बिल्ली जिसको शेर की मौसी भी बोला जाता है, और कई नाम हैं, बच्चों को लुभाती है, प्यारी लगती है। देखो बिल्ली मौसी पर एक रचना। फुर्सत हो तो मैं आऊं, फुर्सत हो तो मैं आऊं, तक बोला मत आना, तेरी जीव कतरनी है। फुर्सत हो तो मैं आऊं, कुछ बातें करनी है, मूसक बोला मत आना, तेरी जीव कतरनी है। मुन्ना बोला दूध पी गई, तूने फोड़ी बरनी है, मुन्ना बोला दूध पी गई, तूने फोड़ी बरनी है, मालिक बोला हो गई गलती, पाली हमने बिल्ली है। मुन्ना बोला दूध पी गई, तूने फोड़ी बरनी है, मालिक बोला हो गई गलती, पाली हमने बिल्ली है। फड़फड़ाए पंछी पेड़ पर, ये बिल्ली तो पंछी बिल्ली तो है, दीदी पकड़े बैठी, ये तो मेरी सहेली है, बेनाम दीदी पकड़े बैठी, ये तो मेरी सहेली। बिल्ली है नादान बिल्ली, कहते शेर की मौसी है, बिल्ली है नादान बिल्ली, कहते शेर की मौसी है। बिल्ली मौसी हम कबूतर पास कैसे आए, बिल्ली मौसी हम कबूतर पास कैसे आए, डर लगता है तुमसे पकड़ के खाना जाएं, डर लगता है तुमसे खाना बैठी है, थी है चुप कैसे आज खामोशी है, बैठ चाप आज क्यों खुशी है। कविता ये भी आपके सामने प्रस्तुत की। कविताओं के वैसे में एक है शीर्षक दिया है तुम्हारे छूने से, और ये आज की कड़ी की अंतिम रचना ही समझे। तार मेरी मन वीणा के छूने से झनकृत हो गए, तार मेरी मन वीणा के, ये शीर्षक है तुम्हारे छूने से, तार मेरी मन वीणा के छूने से झनकृत हो गए, भाव मेरी कविता के छूने से अमृत हो गए, तार मेरी मन वीणा के छूने से झनकृत हो गए, भाव मेरी कविता के छूने से अमृत हो गए, तेरे संग मेरे गुजरे पल थे कल जो समृत हो गए, तेरे संग मेरे गुजरे पल थे कल जो समृत हो गए, आज अचानक बीते पल
छूने से संस्मृत हो गए। आज अचानक बीते पल छूने से संस्मृत हो गए। अंग अंग मेरी आशा के थे कल जो संकृत हो गए। अंग अंग मेरी आशा के थे कल जो संकृत हो गए। वही पुराने घाव मेरे छूने से संतृप्त हो गए। वही पुराने घाव मेरे छूने से संतृप्त हो गए। हर जाल मेरे जंजालों के थे कल जो विस्तृत हो गए। हर जाल मेरे जंजालों के थे कल जो विस्तृत हो गए। दुख दर्द मेरे सदियों के छूने से विस्मृत हो गए। दुख दर्द मेरे सदियों के छूने से विस्मृत हो गए। टूटते तन मन के रिश्ते थे कल जो संतत हो गए। टूटते तन मन के रिश्ते थे कल जो संतत हो गए। अब जन्मों के ये बंधन छूने से संतृप्त हो गए। अब जन्मों के ये बंधन छूने से संतृप्त हो गए। बेनाम गीत लिखे मैंने, बेनाम गीत लिखे मैंने थे कल जो समृत हो गए। बेनाम गीत लिखे मैंने थे कल जो समृत हो गए। गीत मेरे तेरे होठों से छूने से संस्कृत हो गए। बेनाम गीत लिखे मैंने थे कल जो समृत हो गए। गीत मेरे तेरे होठों से छूने से संस्कृत हो गए। छूने से संस्कृत हो गए। इति श्री।